हाय एवरीवन, मैं आपका दोस्त साहिल स्वागत करता हूं अपने चैनल पे। आज कर रहा हूं एक अनबॉक्सिंग गेमिंग फोन की, जो है नूबिया मैजिक रेड मैजिक 3। तो बहुत ही बढ़िया फोन लॉन्च किया है नूबिया ने। 5000 mAh की बैटरी है, स्नैपड्रैगन 855 ऑक्टा कोर 2.84 गीगाहर्ट्ज प्लस 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट। तो इसमें गेमिंग बहुत ही कमाल की होगी। मोस्टली फोन में 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट होता है, तो इसमें 90 हर्ट्ज है। तो गेमिंग के लिए फोन परफेक्ट है। बैटरी 5000 mAh, चार्जर 30 वोल्ट का। मोस्टली लोग 27 वोल्ट का कह रहे हैं, पता नहीं क्यों, मगर इसमें 30 वोल्ट का फास्ट चार्जर है। 6.65 इंच की डिस्प्ले, एमोलेड डिस्प्ले के साथ ये फोन आता है। नॉच नहीं है और फुल डिस्प्ले नहीं है, मगर बढ़िया लगा मुझे। बड़ी स्क्रीन है, गेमिंग के लिए परफेक्ट है। इंडिया में ये मोस्ट प्रोबेबली 19 मई के पास आने के चांसेस हैं। तो अगर आप कोई गेमिंग फोन चाहते हैं तो आई थिंक बेटर ऑप्शन, क्योंकि वीवो IQ मई के एंड में या जून में कह रहे हैं आने को। कुछ कंफर्मेशन नहीं है अभी। और ब्लैक शार्क 2 भी कहा था, मगर अभी तक कोई इंफॉर्मेशन नहीं आएगी कब तक वो आएगा। तो मुझे ये फोन बढ़िया लगा अभी तक। बाकी फ्यूचर में पता चलेगा कितना बढ़िया है। तो आज की करेंगे वीडियो में अनबॉक्सिंग इस फोन की। तो काफी लोगों के मुझे कमेंट आया था इस फोन का मैं गिव अवे करूं। तो अभी मैं कुछ टाइम के लिए गिव अवे नहीं कर रहा, क्योंकि मैं ज्यादा वीडियोस अपलोड नहीं कर पा रहा, काफी बिजी हूं काम में। तो गिव अवे फ्यूचर में आएगा जल्दी से जल्दी। तो आप अपना सपोर्ट मुझे दिखाते रहिए जैसे दिखाते हैं। तो फ्यूचर में गिव अवे करूंगा कोई बढ़िया से फोन का, फिर से लाइक मी 9। तो देखते हैं कौन सा फोन होगा वो। तो आज इसकी करेंगे अनबॉक्सिंग और देखते हैं कितना बढ़िया है ये फोन। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। बढ़िया लगी तो लाइक जरूर कीजिए, न्यू है चैनल पे तो सब्सक्राइब कीजिए। 80,000 के पास आ चुका हूं मैं, तो फटाफट 80,000 कर दीजिए सब्सक्राइबर। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो ये रहा नूबिया रेड मैजिक 3 का बॉक्स। तो इसकी स्पेसिफिकेशन देख लेते हैं। स्नैपड्रैगन 855 कूलिंग फैन दिया है इस फ़ोन में। 6.65 इंच की स्क्रीन है, 90 हर्ट्स रिफ्रेश रेट, 5000 mAh की बैटरी, 48 मेगापिक्सल का कैमरा, 30 वोट का चार्जर, और ये 6 GB वेरिएंट है 128 GB के साथ। ये ट्रिगर्स मुझे मिले हैं फ्री इस फ़ोन की प्री बुकिंग के हिसाब से। तो एक गेमिंग फ़ोन है नूबिया की तरफ से, रेड मैजिक उसकी सीरीज़ है, उसमें गेमिंग फ़ोन ही आते हैं। तो खोलते हैं बॉक्स को और देखते हैं इस बॉक्स में मिलेगा हमें क्या क्या। तो यहाँ मिलेगा हमारा फ़ोन रेड मैजिक 3। काफ़ी बड़ा फ़ोन है, 6.65 इंच, काफ़ी बड़ी स्क्रीन डिस्प्ले है। तो इसको देखेंगे बाद में, पहले देखते हैं इसका चार्जर। तो इस फ़ोन में मिलेगा आपको 30 वॉट का चार्जर, और इसमें आपको टाइप सी पोर्ट मिलेगी चार्जिंग, जैसे आप देख सकते हैं, जैसे Lenovo Z6 Pro में था सेम वैसे ही है। तो अब देखते हैं डाटा केबल। तो डाटा केबल में दोनों साइड टाइप सी चार्जिंग पोर्ट है, मगर इसमें कोई अडेप्टर नहीं मिला जैसे हमें टाइप सी Lenovo Z6 Pro में मिला था। यहाँ हमें मिलेगा सिम इजेक्टर टूल, सिलिकॉन कवर तो नहीं दिया, और कुछ इंस्ट्रक्शन मैनुअल चाइनीज़ में है, क्योंकि मेरा वेरिएंट है चाइनीज़। तो जो ग्लोबल वेरिएंट आएगा उसमें इंग्लिश होगी। और एक मिलेगा हमें रेड मैजिक का स्टिकर, लाइक एप्पल में मिलते हैं जैसे। और बाकी सब कुछ चाइनीज़ में है, वारंटी कार्ड, तो इसको रखते हैं साइड पे। तो अब देखते हैं फ़ोन को। तो फ़ोन काफ़ी बड़ा है, 6.65 इंच की स्क्रीन है। तो लेफ्ट साइड पे आपको एक गेमिंग बटन मिलेगा जैसे ब्लैक शार्क में था, और एक LED लाइट, और एक सिम ट्रे। बिहाइंड में 48 मेगापिक्सल का कैमरा, कूलिंग फैन की ट्रे, फिंगरप्रिंट सेंसर, LED नोटिफिकेशन लाइट, और मिलेगा हमें रेड मैजिक का लोगो। तो लुक्स काफ़ी प्यारी है इस फ़ोन की। राइट साइड पे दो ट्रिगर मिलेंगे जैसे वीवो IQ में थे, कूलिंग फैन की एक और ट्रे, और वॉल्यूम की प्लस पावर ऑन बटन। बॉटम में टाइप सी चार्जिंग पोर्ट और स्पीकर। आपको मैं दिखाता हूँ सिम ट्रे। तो इस फ़ोन में आप 2 नैनो सिम डाल सकते हैं, कोई मेमोरी कार्ड नहीं डाल सकते। टॉप पे आपको 3.5 ऑडियो जैक मिलेगा। तो करते हैं फ़ोन को ऑन और देखते हैं। तो रेड मैजिक का है लोगो, और कुछ चाइनीज़ में लिखा है जो मुझे समझ नहीं आ रहा।
तो लैंग्वेज चूज करते हैं और करते हैं सेटअप कंप्लीट। तो यहाँ हमारा सेटअप हो गया है कंप्लीट, फ़ोन हो गया है ऑन। तो काफ़ी बढ़िया लग रहा है। एमोलेड डिस्प्ले के साथ ये फ़ोन आता है। 1080 बाय 2340 का स्क्रीन रेजोल्यूशन, 19.5 बाय 9 स्क्रीन रेशियो, 215 ग्राम का फ़ोन है, थोड़ा हैवी फ़ोन है। तो लगा लेते हैं इसका फिंगरप्रिंट लॉक और फेसल लॉक। तो इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट लॉक नहीं मिलेगा इस फ़ोन में आपको, बिहाइंड में मिलेगा जैसे आप देख सकते हैं। अब ट्राई करते हैं फेसल लॉक। तो काफ़ी क्विक था फेस अनलॉक। तो बाद में ट्राई करेंगे फेस अनलॉक। फ़ोन के बारे में देखते हैं कुछ मिलेगा इस फ़ोन में। नूबिया का ये मेरा सेकंड फ़ोन है जिसकी मैं अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ। तो मुझे नूबिया का ओएस ज़्यादा पसंद नहीं आया, तो एंड्रॉयड पाई के साथ ही आता है फ़ोन। तो बेस्ट है हम डाउनलोड करते हैं एंटूटू और देखते हैं इसकी स्पेसिफिकेशन और स्कोर। तो लॉन्च होने से पहले इसका आया था कि इसका स्कोर 4 लाख से भी ऊपर है। तो इस टाइम मेरे हिसाब से मी 9 का सबसे ज़्यादा स्कोर है। तो देखते हैं इसका स्कोर कितना बढ़िया जाता है। तो नियर अबाउट 4 लाख ही स्कोर है, तो स्कोर काफ़ी बढ़िया है। तो मेरा ये पहला स्नैपड्रैगन 855 का फ़ोन है जिसका स्कोर 4 लाख के पास गया है। तो स्पेसिफिकेशन देख लेते हैं। एंड्रॉयड पाई के साथ ही आता है फ़ोन। 48 मेगापिक्सल का रियर कैमरा, 1080 बाय 2340 का स्क्रीन रेजोल्यूशन, डेंसिटी है 480 DPI, पिक्सल डेंसिटी 400 से भी कम है, 5000 mAh की बैटरी है और NFC ये सपोर्ट नहीं करता। अब ट्राई करते हैं Geekbench 4 और देखते हैं उसका CPU बेंचमार्क स्कोर कितना आता है। तो सिंगल कोर 3566, मल्टी कोर 11,500। तो स्कोर काफ़ी बढ़िया है इसका, कह सकते हैं। अब ट्राई करते हैं कंप्यूटर। तो कंप्यूटर का स्कोर आया है 8080 के पास। तो स्कोर के हिसाब से काफ़ी बढ़िया है। तो अब बात करते हैं इसके कैमरे की। सिंगल कैमरा दिया है 48 मेगापिक्सल का सोनी IMX586 के साथ। फ्रंट कैमरा है 16 मेगापिक्सल f2.0 एपर्चर के साथ। तो एक गेमिंग फ़ोन है, कैमरे में ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं होनी चाहिए, मगर कैमरे में कुछ फीचर्स काफ़ी कमाल के हैं। तो हम फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं 48 मेगापिक्सल, 12 मेगापिक्सल, 8 मेगापिक्सल, 7 मेगापिक्सल। फ्रंट कैमरा में हम फुल HD 1080p पे रिकॉर्ड कर सकते हैं। रियर कैमरा में आपको 8K में ऑप्शन मिलेगी बेटा वर्जन में। तो मैं ये ट्राई करूँगा और दिखाऊँगा कितना बढ़िया है। वीडियो स्लो मोशन वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं 480 FPS, और एक साथ में दिया है 1920 FPS बेटा वर्जन। तो ये भी कमाल का फीचर है। कैमरा फ़ोन नहीं है, गेमिंग फ़ोन है, तब भी फीचर्स काफ़ी बढ़िया दिए हैं इसमें। तो और कैमरे में आपको क्या मिलेगा देखते हैं। प्रिटी मोड, वीडियो, फोटो, प्रो कैमरा। तो इसमें काफ़ी ऑप्शंस मिलेगी। मल्टी एक्सपोज, लाइट ड्रॉ, काफ़ी ज़्यादा है। तो कैमरा रिव्यू में देखेंगे कितना बढ़िया कैमरा है और एक फीचर्स किस किस काम आते हैं। तो फ्रंट कैमरे की बात की जाए तो 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है f2.0 एपर्चर के साथ। इन डिस्प्ले फ्लैश मिलेगी आपको, दिखाता हूँ एक क्लिक करके। तो ये बढ़िया चीज़ है, इन डिस्प्ले तो होनी चाहिए अगर फ्लैश लाइट फ्रंट में नहीं दी। तो पिक्चर बढ़िया आई है, बाकी कंपैरिजन करूँगा और देखेंगे कितना बढ़िया कैमरा है इस फ़ोन का। तो अब बात करते हैं इस फ़ोन की गेमिंग की। तो हमें एक गेमिंग बटन दिया गया है जिसको आप ऑन करोगे और गेमिंग मोड ऑन हो जाएगा। तो ये हुआ हमारा गेमिंग मोड ऑन। तो फीचर्स देखते हैं गेमिंग मोड में आपको क्या क्या फीचर्स मिलेंगे इस फ़ोन में, जैसे मैंने ब्लैक शार्क में दिखाए थे। और फिर एक करेंगे छोटा सा गेम प्ले। तो जैसे आपको पता ही है इस फ़ोन में आप इनको दिया गया है कूलिंग फ़ैन, जो फ़ोन को हीटेड अप होने नहीं देगा। जो सबसे बढ़िया चीज़ है, हम गेमिंग करते हैं तो फ़ोन हीटेड अप हो जाते हैं। तो इस रेंज में बहुत ही बढ़िया है। तो एक बार देख लेते हैं क्या क्या ये मिलेगा आपको। फ़ैन की ऑप्शन और ट्राई करते हैं फ़ैन। वाह, तो ये चल पड़ा हमारा फ़ैन। तो यहाँ कूलिंग फ़ैन ट्रे है, 2 ट्रेज दी गई हैं इसमें। एक एयर को अंदर खींचता है और एक एग्जॉस्ट करता है। ऊपर से सेकंड ऑप्शन मुझे बढ़िया लगी, इसमें आप रिकॉर्ड कर सकते हैं SD या HD में विद वॉइस, विद म्यूज़िक। आप जो गेम खेलोगे तो वो प्रॉपरली रिकॉर्ड करेगा।
बाकी नेट की ऑप्शन है, बेसिक में एलईडी लाइट की ऑप्शन है। अगर आप लाइटनिंग यूज़ करना चाहते हैं फ़ोन में गेमिंग करते हुए तो आप कर सकते हैं। काफ़ी ऑप्शंस दी गई है इसमें। फ़ैन हमारा अभी भी चल रहा है। तो ये समरी में आपको डिटेल आएगी कि कितने आवर्स खेले, क्या खेला, कितना एफपीएस आया, सब कुछ। तो मुझे बढ़िया लग रहा है ये फ़ोन, काफ़ी दमदार लग रहा है। 30,000 की प्राइस रेंज में बढ़िया फ़ोन है। तो गेम प्ले करते हैं पबजी का और देखते हैं कितनी बढ़िया परफॉर्मेंस है। स्नैपड्रैगन 855 है, 6 GB रैम है, 7nm का चिपसेट, तो बढ़िया ही होना चाहिए। पहले ग्राफिक्स देखते हैं। तो अल्ट्रा एचडीआर में हम खेल सकते हैं। तो यहाँ से आप इसका गेम मोड कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे ट्रिगर्स हैं, तो ट्रिगर्स मैंने 3 ट्रिगर्स मिलेंगे आपको। 2 ऊपर जो टॉप पे मिलेंगे आपको, आर और एल। जो तीसरा ट्रिगर है वो है फिंगरप्रिंट सेंसर पे। थोड़ा दूर लग रहा है मुझे, मगर अगर आप रेगुलर खेलोगे तो ईजी लगेगा। तो ये बढ़िया है, 3 ट्रिगर्स मिल रहे हैं इस फ़ोन में। पहले वीवो IQ में 2 ट्रिगर्स थे, तो ये मुझे बढ़िया लगा। बाकी फ़ैन की ऑप्शन, आप यहाँ से फ़ैन ऑन कर सकते हैं और आप सुन सकते हैं फ़ैन की आवाज़ आ रही है चलने की। तो और भी काफ़ी ऑप्शन है, ब्लॉक, स्टैंड बाय, रिकॉर्डिंग, हैंड बार। तो शुरू करते हैं गेम प्ले और देखते हैं कितनी बढ़िया परफॉर्मेंस होती है। तो मैंने एक छोटा सा गेम प्ले दिखाऊंगा आपको, वीडियो बहुत बड़ी हो गई है। तो ये हम कर रहे हैं फिंगरप्रिंट सेंसर को क्लिक और मेरा प्लेयर कर रहा है जंप। तो ऊपर वाले ट्रिगर्स तो आप इजीली देख सकते हैं। ये थोड़ा मुझे दूर लग रहा है मगर बढ़िया है, तीसरा ट्रिगर में मिल रहा है। तो यहाँ हुए हम लैड एमोलेड डिस्प्ले है, स्नैपड्रैगन 855 एंड्रीनो 640। ऊपर से कूलिंग फैन है, तो हीटिंग अप का इशू तो मुझे लग ही नहीं रहा होगा। बढ़िया परफॉर्मेंस होनी चाहिए फ़ोन की। तो मैं गेमिंग रिव्यू जल्दी लाऊंगा। अगर आपको गेम देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, मैं जल्दी से जल्दी गेमिंग रिव्यू लाऊंगा। तो यहाँ है कोई बंदा पास में, ये रहा। वो वाह। तो ट्रिगर्स काफ़ी क्विक थे, परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया है फ़ोन की। किल मिल गई भाई मुझे। तो एक बंदा और है यहाँ पर। तो बड़ी स्क्रीन का भी फ़ायदा है, जैसे कुछ लोग आईपैड पे खेलते हैं, टैबलेट्स पे खेलते हैं। तो मुझे थोड़ा मुश्किल लगता है, बड़ी स्क्रीन पसंद आती है गेमिंग के लिए, तो उसके हिसाब से काफ़ी बढ़िया है। तो यहाँ हुआ मैं शहीद, गेम ख़त्म, चिकन डिनर नहीं मिला आज, चलो कोई ना। तो परफॉर्मेंस बढ़िया थी। गेमिंग रिव्यू में हम देखेंगे कि हीटिंग अप, सब कुछ सारा कुछ। आज सिर्फ हैंड्स ऑन जल्दी जल्दी कर रहा हूँ क्योंकि वीडियो बहुत बढ़िया हो गई। तो अब इसका देखते हैं इसका स्पीकर की क्वालिटी। तो स्पीकर की क्वालिटी मुझे बहुत ज़्यादा बढ़िया लगी, लाउड एंड क्लियर। इसमें दिया है DTS-X अल्ट्रा साउंड क्वालिटी। तो यहाँ मिलेगा आपको LED लाइट कंट्रोल। तो अगर आप कंट्रोल लाइट इफेक्ट चाहते हैं तो आप चेंज कर सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं इसका जो लोगो है रेड मैजिक का, वो ब्रीदिंग कर रहा है। फिर आपको जो मेन LED लाइट है उसको आप चेंज कर सकते हैं। तो काफ़ी नोटिफिकेशन मिलेंगी आपको यहाँ पर, काफ़ी कलर्स हैं और काफ़ी कुछ है। तो ये बढ़िया है। गेमिंग फ़ोन में लाइटनिंग तो बढ़िया लगती है। तो यहाँ नूबिया वॉइस की भी सपोर्ट दी गई है, मगर मेरा चाइनीज़ वेरिएंट तो किसी काम का नहीं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। बढ़िया लगी तो लाइक ज़रूर कीजिए, न्यू है चैनल पे तो सब्सक्राइब कीजिए। आप दोनों के फ़ोन का साइज़ देख सकते हैं, P30 Pro कितना छोटा लग रहा है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में जल्दी से।